हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो वैसे यहाँ पर तमिल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो वैसे आपके पास भी सैमसंग का गैलेक्सी M02 डिवाइस है जी? कैसे अगर आपके पास भी सैमसंग का M02 डिवाइस, आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही, कैसे ठीक करें। तो वैसे यहाँ पर मैं इस को 100% फिक्स करवाऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कर देना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो आपकी लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई और सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। कहीं से आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में पानी भर चुका, हमारा मोबाइल पानी में घुस चुका था, हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, कैसे इनक्रीज करें, हमारे स्पीकर का साउंड ऑटोमेटिक कम हो गया है या रुक गया है, कोई भी रिकॉर्डिंग हो स्पीकर के, इस इशू को मैं फिक्स कराना हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग दिखाऊँ सेम सेटिंग आपको फॉलो करना है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। चलिए कैसे यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर आपको करना, आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग में आओगे, देखो सबसे पहली बात मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, अगर आपको लगता है अपडेट आने के बाद कोई प्रॉब्लम आ रही है तो सैमसंग के डिवाइस में कभी कभी क्या होता है, अपडेट के साथ में बग आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने को मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में कोई रुकावट आ रही है, स्पीकर बंद हो गया है, तो आप इस सेटिंग को फॉलो कर सकते हो। बट क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, तो सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स होता है। तो वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। अगर अपडेट आने के बाद ही कोई प्रॉब्लम आई है तो वो नेक्स्ट अपडेट में फिक्स कर देते हैं, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है। देन यहाँ पर आपको आना है नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसेबिलिटी पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हियरिंग एनहेंसमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पर नीचे आओगे तो आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा कनेक्ट ऑडियो, आप चाहें तो ऑडियो को प्रॉब्लम आ रही है तो ऑडियो को सेट कर सकते हैं। फोन स्पीकर सबसे नीचे दिखाई देगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको चेक करना है स्पीकर यहाँ पर लेफ्ट की साइड दिखा रहा है आपको कि राइट की साइड दिखा रहा है। यहाँ से क्या कर सकते हो आप, नीचे वाला या ऊपर वाला स्पीकर बंद करना तो आप इसे लेफ्ट राइट कर सकते हो। एक स्पीकर को बंद करने के लिए सेटिंग होती है, बट आपको यहाँ पर क्या करना है, बीचों बीच में कर देना है, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। तो आपको चेक करना है आपका जो फ़ोन का स्पीकर किस साइड है, लेफ्ट है राइट है, ठीक है। अगर ये आप किसी भाई का सवाल होगा, भाई हमारा भी ऐसा ही है, डिफ़ॉल्ट पे लगा हुआ है, बीचों बीच में हम क्या करें, तब भी हमारे स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है या रुका हुआ है, तो आपको क्या करना है, इसे आप बिल्कुल लेफ्ट करना है या राइट करना है, किधर भी करना है, और दोबारा से इसे बीचों बीच में लगा देना है। मतलब आपको इसे अपडेट कर देना है, एक बार हिला देना है, ठीक है। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, तो आप इस सेटिंग को फॉलो कर सकते हो। देन आपको आना है बैक। अब आपको क्या करना है, किसी भाई का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में गिर चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, हमारे मोबाइल में धूल मिट्टी चली गई है, स्पीकर में आवाज़ कम हो गई है, तो आपको गूगल पे जाना है, क्लियर स्पीकर सर्च करना है, फर्स्ट वेबसाइट आ जाएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, उसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि वेबसाइट है बिल्कुल फ्री है, तो आपको ऐड पर ध्यान नहीं देना। देखो ऐड आ गया, बट आपको इस पर ध्यान देना, ठीक है। जो लिखा है क्लिक और टैप द बटन अबव टू एक्टिवेट ब्लोअर, इस पर आपको क्लिक करोगे ये ऑन होगा, इसी पर क्लिक करोगे ऑफ होगा। तो ध्यान रखें, इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा। चलिए हम क्लिक करके आपको दिखाते हैं। देखा, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी पानी वगैरह कुछ भी आपके स्पीकर में चला गया वो निकाल कर फेंक देगा, आपके स्पीकर को पूरी तरह से क्लीन एंड साफ कर देगा, प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड आने लगेगा। तो मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा, इसी पर क्लिक करोगे ऑन होगा, इसी पर क्लिक करोगे ऑफ होगा, ठीक है। यहीं से तो आप इसे लगातार 20-20 सेकंड तक चलने देना और 2-3 बार कर देना, ताकि पूरी तरह से पानी या धूल मिट्टी कुछ भी वो स्पीकर में निकल जाए। प्रॉपर तरीके से साउंड है, स्पीकर की आवाज़ है, वॉल्यूम में कम आ रहा है तो बढ़ जाएगा, रुकी हुई है तो भी सही आने लगेगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना, कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना है।